आपने डाल लिया अच्छे से वोट? कोई दिक्कत तो नहीं आया? धन्यवाद, आप आए। मैं इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ यहाँ पे। मेरा आपसे यही एक आग्रह है कि अपने सब लोगों को बोलिए, आप लोग हमारे लिए बहुत इम्पोर्टेंट हैं। तो वी आर प्राउड ऑफ आवर ट्रांसजेंडर कम्युनिटी। थैंक यू। और यस यस यस, आपकी हम पूरी इज्जत और सम्मान करते हैं और बहुत बहुत धन्यवाद, आपने सबको साथ लाया। आपको हमारी तरफ से छोटा सा भेंट, इससे कुछ नहीं होता, पर चलिए आप आए हैं सब लोग, ये हमारे समाज की तरफ से आप धन्यवाद, थैंक यू। यहाँ पे क्योंकि आप इन सबको लीड कर रहे हैं, आप इनके बीच बैठे हैं और आपसे इतना प्रेम है, देखिए आपकी एक आवाज़ पे आ भी जाते हैं और रुक भी जाते हैं, ये आपने प्रेम कमाया है पूरे जीवन में। लेकिन मैं आपको ये बताना चाहूँगा, एक आज आश्वासन दूंगा, ये पूरा एडमिनिस्ट्रेशन मेरे साथ खड़ा है, कलेक्टर साहब की तरफ से, सबकी तरफ से, गवर्नमेंट की तरफ से, इलेक्शन कमीशन की तरफ से, अभी इलेक्शन कमीशन ही गवर्नमेंट है इस समय, आप तो जानते हैं, तो हमारी सबकी तरफ से आपको ये आश्वासन रहेगा कि आज की वोटिंग के लिए नहीं आपको बुलाया गया, इसी तरह का इज्जत सम्मान और आपका इसी तरह से हर जगह पे रिस्पेक्ट आपको बराबर मिलता रहेगा इलेक्शन के बाद। आजच्या पुरतं नाही, यापुढे कोणतेही आपले विश्व असतील, काय असेल, पोलीस विभाग असेल, प्रशासन असेल, आपल्या मदतीला तयार आहे। नक्की नक्की सर। मैं नीता केने 142 विधानसभा मतदार संघ की मतदार हूँ। जब किन्नरों को तुम बोलते कि मेन स्ट्रीम में आने की बात करते हो, तो मेन स्ट्रीम में आने के लिए सबके कंधों की ज़रूरत होती है। आज जो हम देख रहे हैं कि सब कंधे से कंधे मिला रहे हैं और एकता खड़े हैं, तो यही शायद आगे का पड़ाव है कि हम सोच रहे हैं कि हमको मेन स्ट्रीम में लिया जा रहा है, हमारे अधिकारों से हमको वंचित नहीं रखा जा रहा। जो हम लोग यहाँ पे वोटिंग करने आए थे और हम लोगों को बहुत अच्छा लगा, जो हमारा अधिकार हक हमको मिला और हम हर साल वोटिंग कर रहे और बहुत अच्छा लगा है, और कोई तरह का हमारे साथ मतलब ऐसा कोई बिहेव नहीं हुआ है। आणि त्या बुथावर येऊन आम्हाला असं वाटलं नाही का आज आम्ही 5 मिनिटाच्या वरती आम्हाला झालं, कारण त्यांनी आमची खूप चांगली सुविधा इथं लावलेली आहे आणि खूप त्यांनी आम्हाला सहकार्य केलं। और आज इस मतदान में हमको मतदान करने का जो अधिकार मिला है, उसके लिए इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया और इलेक्शन डिपार्टमेंट का बहुत बहुत धन्यवाद। और आपके आशीर्वाद के बिना ना ये इलेक्शन संपूर्ण होगी और ना ही लोगों का भला होगा, तो सब पे आशीर्वाद बना के रखिए। आशीर्वाद हमारा बना रहेगा। विकासाची हीच व्याख्या कल्याण डोंबिवली महानगरपालिका